हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि व्हाट्सअप की नोटिफिकेशन टोन कैसे चेंज करें। दोस्तों, उससे पहले कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर देना है, बेल आइकन को प्रेस कर देना है। सो गाइस, चलते आगे वीडियो पे। सबसे पहले आपको क्या करना है, व्हाट्सअप ओपन कर लेना है। ओपन करते ही थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही सेटिंग में चले जाना है एंड नोटिफिकेशन को क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद सेकंड ऑप्शन आप देख सकते हैं, नोटिफिकेशन टोन। इसे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही थीम्स में चले जाना है एंड जो भी आपकी डाउनलोड रिंगटोन होगी उसे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करते ही आपको अपने अकॉर्डिंग टोन को सिलेक्ट यहाँ से कर लेना है एंड अप्लाई कर देना है। ओके कर लेना है। इस तरीके से आप अपने नोटिफिकेशन टोन चेंज कर सकते हैं। तो सो गाइस, टॉपिक इसका और मिलते हैं अगले नई वीडियो पे।